Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. वही प्राणायाम भी कर लेते हैं। बाह्य प्राणायाम ये भी 3 से 5 बार, और जो ब्रह्मचारी है, जो सन्यासी है, जो साधक हैं, जो ऊर्ध्वरेता होना चाहते हैं, जिनके अब संसार के उत्तरदायित्व पूरे हो गए, पूर्ण जितेंद्रिय होकर के अपनी शक्तियों का ऊर्ध्व आरोहण करना चाहते हैं, कुंडलिनी जागरण करना चाहते हैं, वो 11 से 21 बार तक ही प्राणायाम कर सकते हैं। आज थोड़े से भजन सुनाए, कल आपको और सुना देंगे। अभी बाह्य प्राणायाम ये 11 से 21 बार तक आप कर सकते हैं, और जिनको विशेष करना हो 100 बार तक कर सकते हैं। पहले 10, फिर 20, फिर 30 सेकंड तक रोकने का अभ्यास हो जाएगा बाह्य प्राणायाम। अभ्यंतर प्राणायाम 1 से 2 मिनट तक रोकने का अभ्यास हो जाता है। 3 बंद के साथ, जालंधर बंद, उड्डयन बंद, मूल बंद के साथ बाह्य प्राणायाम, फिर उज्जाई के साथ अभ्यंतर प्राणायाम हो जाएगा। से 20-30 सेकंड से शुरू करके धीरे धीरे 1 मिनट तक का भी अभ्यास कर सकते हैं, उसमें वक्त लगेगा। उज्जाई प्राणायाम में उसमें भी 1-2 मिनट तक रोकने का अभ्यास कर सकते हैं, सांस को भर के